अंडे की खेती का ये राज आपको कोई नहीं बताएगा। सबसे पहले ये लड़की इस खीरे को काटकर बॉक्स के अंदर बंद कर देती है और कुछ दिन के बाद आप लोग देख सकते हो खीरा बिल्कुल बॉक्स की तरह हो चुका है। इसके बाद ये लड़की इस ट्रे को बीच से काट इसके अंदर पत्ते लगा लेती है और फिर इसको पानी में रख देती है। कुछ दिन के बाद आप लोग देख सकते हो पत्तों से जड़ें निकलने लगी है। लेकिन लास्ट वाला तो आपके होश उड़ा देगा, लेकिन वो देखने से पहले अगर आपके सामने दो चीज रखी जाए, एक तरफ आपके प्यारे से घर का पानी और दूसरी तरफ दुकान का बोतल वाला पानी, तो आप किसको पसंद करोगे? मेरी तरह घर के पानी को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। अंत में ये लड़की इस अंडे को मिट्टी में लगा लेती है और इसके अंदर मिर्च का बीज लगा लेती है। कुछ दिन बाद आप लोग देख सकते हो मिर्च का पेड़ निकल